आप देख रहे हैं मीडिया पंच, देश का विश्वसनीय डिजिटल चैनल। जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क में सफारी करने वालों के लिए खुशी की खबर। आपको बता दें, जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क में लंबे समय बाद आइस बिस्बिल नाम का दुर्लभ प्राणी देखने को मिला, जो वन्य जीव प्रेमियों और पर्यटकों के लिए बेहद खुशी की खबर है।